الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم بزرگو دوستو پہلے پارے کی آیات کا خلاصہ چل رہا ہے چنانچہ آیت نمبر 40 سے لے کر آیت نمبر 123 تک یعنی تقریباً چوتھے رکوع سے لے کر 14 رکوع مکمل ہونے تک اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک قوم کا تذکرہ فرمایا ہے اور وہ قوم ہے بنی اسرائیل. پوری تفصیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کا ذکر کیا ہے, اس میں ان پر اللہ نے جو انعامات نازل کیے اس کا بھی ذکر کیا, اللہ نے ان کو جو احکامات بتائے ہیں کیا کیا کرنا ہے اس کا بھی ذکر کیا, ان کی طرف سے جو نافرمانیاں ہوئی اللہ نے اس کا بھی بہت تفصیل سے ذکر کیا ہے. تو سب سے پہلے سمجھتے ہیں کہ بنی اسرائیل ہے کون. تو اسرائیل یہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے اور یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے جن میں سے ایک یوسف علیہ السلام ہیں. تو ان 12 بیٹوں سے 12 خاندان وجود میں آئے تھے, تو ان 12 خاندان کے مجموعے کا نام ہے بنی اسرائیل, اور اسی کو یہود بھی کہتے ہیں, اس لیے کہ وہی سارا خاندان یہ یہودی بھی کہلاتا ہے. اور یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں معلوم ہے کہ وہ بیٹے ہیں اسحاق علیہ السلام کے, اور اسحاق علیہ السلام بیٹے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے. تو یہ ترتیب چلی آ رہی ہے, گویا کہ یہ جو خاندان ہے یہ نبیوں والا خاندان ہے, اور ایک نہیں کئی پشتیں نبیوں کی اس میں آئی ہیں, بلکہ بعض روایتوں کے مطابق تو سب سے زیادہ انبیاء اگر کسی قوم میں بھیجے گئے ہیں تو وہ بنی اسرائیل ہیں. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر فرمایا ہے یہاں پر کہ ہم نے تمام عالم میں بنی اسرائیل کو سب سے زیادہ فضیلت والا بنایا تھا, یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے. اب تو ظاہر ہے کہ تمام امتوں میں سب سے افضل امت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, لیکن اس امت کے آنے سے پہلے بنی اسرائیل سب سے زیادہ افضل تھی. تو اسی وجہ سے اللہ کے انعامات بھی سب سے زیادہ ہوئے, لیکن عجیب بات یہ ہے کہ نافرمانیاں بھی سب سے زیادہ انہی کی طرف سے ہوئی. بہرحال تو سب سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے آیت نمبر 40 سے لے کر آیت نمبر 46 تک بنی اسرائیل کو کیا کیا احکامات دیے اس کا ذکر فرمایا, کہ سب سے پہلے کہا کہ بنی اسرائیل کہ تم اللہ کی نافرمانی کرنے سے بچنا, یعنی اللہ کے ساتھ کفر اختیار نہ کرنا, جو وعدہ تم نے اللہ کو دیا ہے اس کو پورا کرنا, اسی طرح حق کو باطل کے ساتھ نہ ملانا, حق الگ چیز ہے باطل الگ چیز ہے, اسی طرح ان کو حکم دیا کہ نماز قائم کرو زکوٰۃ ادا کرو, اور اسی طرح ان کو اس بات کا بھی حکم دیا کہ جیسے تم لوگوں کو اچھائی کا حکم کرتے ہو تم خود بھی اچھائی پر آ جاؤ, صرف دوسروں کو نصیحت کرتے نہ رہو. اسی طرح ان سے کہا کہ صبر اور نماز کے ساتھ اللہ کی مدد کو اپنے ساتھ شامل کرو. تو اس طرح کے یہ احکامات پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے بتائے ہیں. پھر اس کے بعد جب چھٹا رکوع شروع ہوتا ہے اور تقریباً آیت نمبر 49 سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا کیا انعامات فرمائے ہیں اور ان کی طرف سے کیا کیا نافرمانیاں ہوئی ہے اس کو ذکر کیا, چنانچہ بہت سارے واقعات کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے, تقریباً 30 واقعات ہیں بنی اسرائیل سے متعلق, 30 واقعات جیسے میں نے بتایا کہ آیت نمبر 123 تک, 40 سے لے کر 123 تک 30 واقعات اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کیے ہیں, لیکن ہر واقعے کی تفصیل میں ہم جا نہیں سکتے ہیں اس لیے کہ بہت وقت درکار ہوگا. قرآن نے ان واقعات کی طرف اشارہ کیا ہے تو ہم بھی اشارہ کرتے چلیں گے, تفصیل انشاءاللہ پھر کسی وقت آ جائے گی. سب سے پہلا واقعہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ بنی اسرائیل اس وقت کو یاد کرو کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے تم کو فرعونیوں سے نجات دے دی. کہ فرعون کیا ہے؟ فرعون مصر کے بادشاہ کا لقب تھا, جیسے ہمارے ہاں ملک کے بڑا جو بھی ہوتا ہے اس کا لقب ہوتا ہے پرائم منسٹر یا پریسیڈنٹ, تو اب اس کا نام کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو یہ عہدہ ہوتا ہے. تو ایسے ہی فرعون اس زمانے کے بادشاہ کا عہدہ ہوتا تھا, فرعون کسی ایک شخص کا نام نہیں تھا. چنانچہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو فرعون تھا اس کا نام ملتا ہے تاریخ کی کتابوں میں رامسیس,
और ये मिस्र पर जो सल्तनतें थी, जो बादशाहतें थी, उनमें से 19वीं बादशाहत का ये तीसरा बादशाह था रामसीस, और ये बचपन ही में बादशाह बन गया था। और इसका जमाना बताया जाता है कबले मसीह, ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का जमाना, 1279 से लेकर 1213 तक का, 1213 तक का जमाना ये इसका बताया जाता है। तकरीबन 66 साल का ये जमाना है, और यही वो वाहिद फिरौन है जिसने अपने रब होने का दावा किया था, खुदा होने का दावा किया था। तो उसको किसी ने बताया ख्वाब के जरिए से कि एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो तुम्हारी सल्तनत को खत्म कर देगा। तो उस पर उसने ये प्लान बनाया कि जितने बच्चे पैदा होंगे मेरी हुकूमत में सबको कत्ल कर दिया जाएगा। चुनांचे मिलता है कि 60,000 से ज्यादा बच्चों को उसने कत्ल कर दिया था। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उस वक्त को याद करो कि उस फिरौन से नजात तुमको किसने दिलाई थी, जाहिर है कि अल्लाह ताला ने दिलाई थी। और उसके बाद दूसरा इनाम जिक्र किया कि उस वक्त को भी याद करो कि जबकि हमने तुम्हारे लिए समंदर को फाड़ दिया था। चुनांचे हुआ यही कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम को लेकर निकले मिस्र से बाहर, पीछे फिरौन पीछा कर रहा था, सामने समंदर मौजूद था। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि अपना आसा, अपना डंडा समंदर पर मारो। चुनांचे समंदर पर मारा और समंदर का पानी ऐसा खड़ा हो गया जैसे कि दीवार होती है, और दरमियान से रास्ता बन गया। तो अल्लाह ने फरमाया कि देखो हमने तुमको नजात दी और फिरौनियों को गर्क कर दिया था। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर अल्लाह तबारक ताला ने इस बात का जिक्र किया कि उस चीज को भी याद करो कि जब मूसा अलैहिस्सलाम को हमने 40 दिन के लिए कोहे तूर पर बुलाया था तौरात देने के लिए, इसलिए कि हमारा कुरान तो ऐसा है जो थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ 23 साल अरसे में, लेकिन तौरात और पिछली किताबें एक साथ दी गई थी कि एक साथ अमल करना शुरू करना है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात देने के लिए कोहे तूर पर बुलाया गया 40 दिन के लिए, एक चिल्ले के लिए। लेकिन हुआ ये कि मूसा अलैहिस्सलाम जैसे चले गए अपने कौम से बाहर, तो कौम में कुछ लोग थे, सामरी और इस तरह के लोग थे, उन्होंने कुछ तरह की चीज बनाई अपने दरमियान में कि जितना भी सोना और जेवरात थे इनको जमा किया और उससे एक बछड़ा बनाया, और उस बछड़े में से आवाज आने लगी। तो उस पर इन लोगों ने किस लॉजिक से ये नहीं पता है, लेकिन बहरहाल ये समझा कि यही हमारा खुदा है, वो बछड़ा बकरी का बच्चा हमारा खुदा है, और उस खुदा की परस्तिश करनी शुरू कर दी थी। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम अभी मौजूद है, सिर्फ कोहे तूर पर गए हैं। फरमाया कि उस वक्त को भी याद करो कि जब मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए चले गए थे और तुमने बछड़े की इबादत शुरू की थी, फिर उसके बाद हमने तुमको माफ भी कर दिया था। लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम वापस किताब लेकर आए, तो फिर अब अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म दिया कि तुम्हारी माफी की सजा होगी। देखिए उम्मत मुहम्मदिया के लिए यह है कि अगर गुनाह बड़ा से बड़ा भी हो जाए तो फिर आप तौबा कर लें, इस्तगफार करें, सलातो तौबा पढ़ें, अल्लाह के सामने रोए धोएं, आपके गुनाह माफ हो जाएंगे। लेकिन उनके लिए कहा कि अगर तुमको गुनाह माफ करवाना है तो जिन लोगों ने बछड़े की इबादत की थी उन लोगों को कत्ल कर दिया जाए, ये कत्ल करना ही तौबा होगा, उसके अलावा तुम्हारा गुनाह माफ नहीं होगा। तो अल्लाह ताला याद दिलाते हैं कि देखो उस वक्त को याद करो कि जब ये सारे वाकयात हुए थे। अच्छा, अल्लाह तबारक ताला इस कौम का जिक्र क्यों कर रहे हैं, उसकी एक बड़ी वजह यह है कि देखिए ये सूरह बकरा है, ये मदीना मुनव्वरा में नाजिल हो रही है, और मदीना मुनव्वरा में एक तो अंसार के कबीले थे औस और खजरज, और ये अरब के जाहिल लोग थे, अनपढ़ लोग थे। लेकिन मदीना मुनव्वरा में यहूद भी बड़ी तादाद में आबाद थे। हमारे यहाँ इसका तस्करा आ चुका है कि तीन बड़े बड़े कबीले यहूद के मदीने में रहते थे, और ये पढ़े लिखे लोग थे, और इनको पता था कि आखिरी नबी आने वाले हैं, लेकिन इसके बावजूद ये मुखालफत करते थे। तो सूरत चूंकि मदीने में नाजिल हो रही है, तो इसलिए इस कौम का पूरा बैकग्राउंड अल्लाह तबारक ताला पेश कर रहे हैं कि देखो तुमको सब कुछ पता है, तुम पर इनामात हुए, लेकिन इसके बावजूद तुम नाफरमानी कर रहे हो। दूसरी वजह यह है कि अल्लाह तबारक ताला इस कौम का कुरान में जिक्र करके इस उम्मत को सबक दिलाना चाहते हैं कि देखो वो भी फजीलत वाले लोग थे, तुम भी फजीलत वाले लोग, उनके साथ फजीलत और इनामात के बावजूद उन्होंने नाफरमानियां की, तुम ऐसा ना करना, इसलिए इस उम्मत को सारे वाकयात और किस्से बताए जा रहे हैं।
तो बहरहाल अल्लाह ताला फरमाते हैं एक और किस्से की तरफ के याद करो उस वक्त को कि जबकि तुमने मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की थी। क्या दरख्वास्त की थी कि लन्नुमिना लक हत्ता नरल्लाह जहरतन, कि तुम जिस अल्लाह की तरफ हमको बुला रहे हो हम उस अल्लाह पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि हम खुद उसको देख न ले। जब तक कि अल्लाह को देखेंगे नहीं तब तक ईमान नहीं लाएंगे। तो अल्लाह का अजाब तुम पर आया और फिर उस अजाब के बाद तुमने मान लिया कि हाँ मूसा अलैहिस्सलाम बात सही कह रहे हैं। तो उनके मिजाज की सख्ती भी समझ में आती है। अच्छा, फिर ऐसा जरूरी नहीं है कि यह सख्ती सिर्फ उसी कौम के साथ थी। अगर आप देखेंगे तो यह नाफरमानियां हमारे दरमियान भी नजर आती है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये कहते हैं कि जब अल्लाह नजर नहीं आता तो हम कैसे ईमान लाएं। आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं। बहरहाल फिर उसके बाद आगे अल्लाह तबारक तआला आयत नंबर 57 में बताते हैं कि देखो हमने तुम पर इनामात की कितनी बारिश की। कि हुआ ये कि ये लोग बेघर हो गए थे। बनी इसराइल जब फिरौनियों के पास से बाहर निकल गए तो वादी तीह में थे, मिस्र के करीब एक वादी है उसमें थे। तो बज़ाहिर तो बेघर था, ये बहुत बड़ा ख़ानदान बहुत बड़ा कबीला था। तो अल्लाह तबारक तआला ने धूप से बचने के लिए सूरज से बचने के लिए इनके ऊपर हमेशा बादल का साया हुआ करता था जिससे इनको धूप नहीं लगती थी। इसी तरह इनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम कहाँ से हो, तो अल्लाह तबारक तआला जन्नत से और आसमान से दस्तरखान उतारते थे कि जिसमें गोश्त होता था और इसी तरह मीठी चीज़ें होती थी। और ये दस्तरखान इनके लिए रोज़ाना सुबह शाम उतरता था। आप अंदाज़ा करें कि कितनी ऐश और आराम वाली कौम होगी। आदमी जो है सारी मेहनत और कोशिशें क्यों करता है कि भाई दो वक्त की रोटी मिल जाए और सर छुपाने के लिए एक साया मिल जाए, इसके लिए सारी मेहनतें हैं। तो अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि हमने ये तमाम चीज़ें तुमको दे रखी थी और तुमसे कहा था कि इन तमाम चीज़ों से फ़ायदा उठाओ, बस ये कि अल्लाह की नाफरमानी ना करो, सिर्फ इस बात का मुतालबा था। लेकिन फिर हुआ क्या कि कुछ दिनों के बाद अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म दिया कि चलो बहुत दिन हो गए हैं तो हम ऐसा करो कि ये करीब में एक बस्ती है यहाँ पर तुम आबाद हो सकते हो। अलबत्ता अल्लाह तबारक तआला ने इनसे कहा कि जब तुम इस बस्ती में दाखिल हो जाओगे तो उस वक्त में कहना हित्तुम नग़फिर लकुम खताया। इनसे कहा था कि हित्तुम, कि जब भी तुम इस बस्ती में दाखिल हो तो उनकी जुबान में हित्तुम का मतलब होता है इस्तिग़फ़ार, तो इस्तिग़फ़ार करते हुए दाखिल हो जाओ, इस्तिग़फ़ार करते हुए दाखिल हो जाओ, बस अल्लाह ने ये कहा था। और इस जगह को तुम आबाद कर लेना, अब तुम यहाँ पर बस्ती बना सकते हैं। लेकिन हुआ यह कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन जालिमों ने इस गोल को भी बदल दिया। क्या अल्लाह ने कहा था इस्तिग़फ़ार करते हुए दाखिल हो जाओ, तो ये अंदर दाखिल होते हुए कहने लगे कि अल्लाह हमारे लिए खाने का इंतजाम कर दे, गेहूँ का इंतजाम कर दे, चावल का इंतजाम कर दे, रोटी का इंतजाम कर दे। तो इस तरह से जो है ये नाफरमानी के साथ दाखिल हो गए। अच्छा, बहरहाल चलिए अब दाखिल हो गए। अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि ठीक है, वहां पर जाने के बाद अब तुम्हारे सामने मसला आया पानी का। भाई जहाँ पर भी शहर आबाद किया जाता है या कोई बिल्डिंग बनाई जाती है, सोसाइटी बनाई जाती है, घर बनाया जाता है, तो सबसे पहले इंतजाम पानी का किया जाता है कि पानी है या नहीं है। तो लिहाजा वहां पर जाने के बाद सबसे पहले पानी का मसला आया। अच्छा, फिर बताया कि ये 12 खानदान थे, तो जाहिर है कि इतना बड़ा खानदान उनके लिए हर एतबार से जरूरियात के लिए पानी की जरूरत है। तो पानी कहाँ से आएगा, वो तो सहरा था, वो तो डेजर्ट था, सहरा था, तो वहाँ पानी कैसे आएगा। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि देखो उस वक्त को याद करो कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा था, तो अल्लाह तबारक तआला चाहते हो बारिश बरसा देते हैं, अल्लाह चाहते हो जो है जमीन से फवारा निकाल देते, पानी का चश्मा जारी कर देते, कुछ भी हो जाता, लेकिन अल्लाह ताला ने इन पर इनाम या मौजिज़े के जरिए से और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अपना आसा, वही आसा, वो आसा कभी पानी पर पड़ता है तो पानी से रास्ते बन जाते हैं। उसी आसा के बारे में कहा कि एक पत्थर और चट्टान है और वो पत्थर और चट्टान आज तक मौजूद है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उस पर आसा मारा और उस पर आसा मारने से 12 चश्मे जारी हुए। एक नहीं, चूंकि 12 खानदान थे तो 12 चश्मे होता है ना, कि एक के नल से दूसरा अगर पानी ले ले तो झगड़े हो जाते हैं। तो इसलिए अल्लाह ने उनके लिए पहले ही इंतजाम कर दिया था कि झगड़े ना हो, 12 खानदान के लिए 12 चश्मे जारी कर दिए जाएंगे।
तो लिहाजा 12 चश्मे जारी होंगे। देखिए ये अल्लाह का कैसा निजाम है कि यही मूसा अलैहिस्सलाम का आसा कभी अजदहा बन जाता है, कभी पानी पर मारे तो रास्ता बना देता है, पत्थर पर मारे तो चश्मे जारी कर देता है। ये अल्लाह का निजाम है, अल्लाह की कुदरत को बताना चाहते हैं। तो बहरहाल अब भी अल्लाह ताला ने इनसे कहा कि ठीक है पानी पियो और यहाँ पर जो है इंतजाम करो, लेकिन जमीन में फसाद ना मचाओ, यानी जमीन में अल्लाह की नाफरमानी ना करो। लेकिन इसके बावजूद हुआ क्या? आयत नंबर 61 में अल्लाह ताला एक बात बताते हैं कि इन्होंने एक और दरख्वास्त की। अभी जो पानी की दरख्वास्त की थी, पानी की दरख्वास्त मंजूर हो गई, पानी की लाइन मिल गई एक एतबार से। अच्छा, खाने का इंतजाम कहाँ से हो रहा था? खाने का इंतजाम तो आसमान से हो रहा था, मन्नो सलवा नाज़िल हो रहा था। अलबत्ता उसमें जो है गोश्त होता था परिंदे का, और इसी तरह मीठी चीजें होती थी या फल फ्रूट होते थे, अलग अलग रिवायतें मिलती हैं। तो अब इन लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि वहिन कुल्तुम या मूसा लनस्बिर अला तआमिन वाहिद फद्उ लना रब्बक युख्रिज लना मिम्मा तुनबितुल अर्ध। ये मूसा, रोजाना गोश्त मिलता है, एक ही मेनू है, तो अब इससे हमारा काम नहीं चलेगा, हमको तो बहुत सारी चीजें खाने के लिए चाहिए। क्या क्या चाहिए? अपना पूरी लिस्ट उन्होंने पेश की कि हमें जो है सब्जियां भी चाहिए, और हमें ककड़ी भी चाहिए, हमें लहसुन भी चाहिए, हमें इसी तरह प्याज भी चाहिए, दाल भी चाहिए। ये तमाम चीजें उन्होंने मांगी, और अजीब बात है कि जितनी चीजें मांगी सब वेज मांगी, नॉन वेज उसमें से कुछ भी नहीं। तो बहरहाल अल्लाह तबारक तआला ने पूछा, अतस्तबदिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर, कि तुम्हें इतना बेहतरीन पका पकाया खाना मिलता था, वो तुम्हें रास नहीं आ रहा है, और तुम ये कह रहे हो कि नहीं हम खुद खेती करेंगे और खुद जो है अनाज उगाएंगे और फिर खुद खाना पकाएंगे, ये कैसे लोग? अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं कि इसकी वजह से उनके ऊपर अल्लाह तआला ने दो चीजों का अज़ाब नाज़िल किया, एक जिल्लत का और एक मस्कनत का। जिल्लत का मतलब है कि अल्लाह ताला की नजर में ये गिर गए, अल्लाह की नजर से गिर गए कि आप देख रहे हैं इतने सारे इनामात के बावजूद ये नाफरमानियां हैं। दूसरा, अल्लाह तबारक तआला ने मस्कनत नाजिल कर दी, फकीरी नाजिल कर दी। कि पहले तो ये था कि ये बादशाहों जैसे दस्तरखान इनके लिए उतरता था और वो खाना खाते थे, अब ये था कि मेहनत करो और फिर काश्तकारी करो और उसके बाद जो अनाज आएगा उसको खाना है। तो लिहाजा मस्कनत और जिल्लत अल्लाह ताला ने इनके ऊपर नाजिल की, और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अजाब जो तुम पर नाजिल हुआ है ये तुम्हारी अपनी नाफरमानी की वजह से नाजिल हुआ है। और एक दूसरी बात अल्लाह ने जिक्र की, वयबतुलून नबीयीन बिगैर हक, इनकी नाफरमानी इस कदर बढ़ गई थी कि इन्होंने अपने दरमियान जो नबी थे, नबी ये अल्लाह का सबसे ज्यादा करीबी बंदा होता है, इससे ज्यादा और कोई करीब अल्लाह से हो नहीं सकता है, तो इन्होंने नबियों को भी कत्ल कर दिया। इतनी बड़ी बात है कि अपने दरमियान नबी है और उनको कत्ल कर दिया, एक तो उनकी नाफरमानी कर, ठीक है नाफरमानी भी गलत है लेकिन कत्ल से भी कम दर्जा है, लेकिन इन्होंने ऐसा किया था कि कत्ल भी कर दिया था। आयत नंबर 61 तक इन वाकयात को अल्लाह तबारक तआला ने बयान किया है, तो सातवां रुकू यहीं पर खत्म हो जाता है। अल्लाह ने चाहा इंशाअल्लाह फिर अगली बार आगे पेश करेंगे। इसी से अंदाजा होता है कि अल्लाह तबारक तआला ने बनी इसराइल पर क्या क्या इनामात किए थे और उनकी तरफ से क्या क्या नाफरमानियां हुई। और जैसे मैंने अर्ज किया कि ये नाफरमानियां उनके साथ खास नहीं है बल्कि हमारे दरमियान भी छोटे बड़े इतने बड़े दर्जे का चाहे ना हो, लेकिन छोटे बड़े दर्जे के गुनाह हमारे दरमियान भी पाए जाते हैं। तो इस उम्मत को सबक देने के लिए अल्लाह ताला ने पिछली कौमों का जिक्र फरमाया। अल्लाह तबारक तआला हमें अल्लाह के हर इनाम की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए और हर तरह की नाफरमानी से हम सबकी हिफाजत करें।